हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे हम वूपिंग कफ के बारे में। इसी के साथ में क्या है कि इसी का रोकथाम, इसका ट्रीटमेंट और किस प्रकार फैलता है और किस प्रकार के बच्चों में फैलता है, उसी के बारे में बात करेंगे। इसी के साथ में बने रहिए। मैं नवरत्न आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं हमारे एनआर नर्सिंग एकेडमी यूट्यूब चैनल पर। इसी के साथ में हम बात करते हैं वूपिंग कफ के बारे में। वूपिंग कफ क्या है? वूपिंग कफ एक प्रकार की वायरल डिजीज है, जो इसका सेकेंड नाम है इसका पर्टुसिस नाम से भी जानी जाती है। इसके अलावा इसको काली खांसी के नाम से भी जाना जाता है। काली खांसी या कुकर खांसी के नाम से भी जाना जाता है। कुकर खांसी के नाम से भी जाना जाता है। काली खांसी या कुकर खांसी के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा सोडेज कागी के नाम से भी जाना जाता है। सोडेज के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये चाइना में या दूसरी जगह इनमें कई जगह इनको सोडेज के नाम से जाना जाता है। कुकर खांसी इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये इसकी जो स्नीजिंग होती है, वूपिंग होता है, उसी में क्या है कि वूपिंग के अंदर कुत्ते के हाँफने की जैसी आवाज आती है। इसी प्रकार इसमें क्या है कि हाँफने की आवाज आती है। ये कहाँ, उसी हिसाब से इनको क्या है कुकर खांसी बोला जाता है। पॉजिटिव एजेंट है इसका तो वॉर्डेला प्रोटोसिस पॉजिटिव एजेंट इसका है। ये क्या है कि नाक और गले को प्रभावित करता है और अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम को ये क्या है कि ये इन्फेक्टेड कर देता है। ये एक प्रकार का ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। तो क्या क्या खांसने से, छींकने से और साथ में मिलने से ये फैलता है। इसी के बाद में किस एज के फैक्टर के बच्चों को ये करता है तो 2 से 5 ईयर, बिलो 5 ईयर, 2 से बिलो 5 ईयर, बिलो 5 ईयर के बच्चों को ये इफेक्ट करता है। रूट ऑफ ट्रांसमिशन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के द्वारा फैलता है। जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्या है कि ये इन्फेक्टेड करता है। इसी से क्या है कि खांसी और नाकों में पानी, स्नीजिंग वगैरह उसी से रहता है। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें इसका तो 7 से 14 दिन, 7 से 14 डेज। अब इसकी बात करते हैं साइन सिम्टम की। तो साइन सिम्टम इसका 3 प्रकार से होता है। पहला साइन सिम्टम है इसका केट्रियल स्टेज। केट्रियल स्टेज में क्या होता है कि बुखार आना, खांसी, नाक बहना, नाक से पानी आना, स्नीजिंग। ये कितने दिन तक रहता है तो इसका 10 डेज का इंक्यूबेशन पीरियड होता है। इसका 10 दिन का ड्यूरेशन होता है, यानी 1 से 2 वीक का इसका ड्यूरेशन होता है फर्स्ट स्टेज का। सेकंड स्टेज की बात करते हैं तो प्रेक्सिमल स्टेज है, जो क्या है कि 4 से 5 वीक रहता है। इसमें सीवियर वूपिंग होता है। इसी के अलावा इसमें इनहेलेशन में प्रॉब्लम आती है, सांस लेने में बहुत तेज प्रॉब्लम होती है। और मतलब इसमें क्या है कि सांस लेने के साथ साथ इसमें वूपिंग की बहुत तेज साउंड की जैसी आवाज, मतलब बहुत तेज साउंड इसमें आता है। इसमें क्या क्या आवाज आती है हाँफने की। इसी के साथ में इसका है कॉन्वेंशनल स्टेप। इसमें क्या है कि 1 से 2 मिनट, इसमें क्या है कि वूपिंग की जो रिकवरी स्टेज है वो इसी में आता है।
तो क्या है कि 1 से 2 हफ्ता रहता है, इसमें क्या है रिकवरी होता जाता है। अब बात करते हैं डायग्नोस की। तो डायग्नोस इसका क्या है, डायग्नोस इसका वुपिंग किस प्रकार पता चलेगा डायग्नोस में। डायग्नोस में किस प्रकार पता चलेगा, तो वुपिंग के द्वारा। यानी खांसी के द्वारा, मतलब खांसी और खांसने में दिक्कत होना या साथ साथ में साउंडिंग होना, उसी प्रकार से इसका पता चलेगा। ट्रीटमेंट की बात करेंगे इसका। अब ट्रीटमेंट की बात करते हैं इसकी। ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो ट्रीटमेंट में इसमें एंटीबायोटिक देना, एंटीबायोटिक में भी सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक है इसका इरिथ्रोमाइसिन। सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक इसका इरिथ्रोमाइसिन है। इसी के बाद में इसका डीपीटी का इंजेक्शन लगवाना, डीपीटी और टीटी। अब बात करते हैं इसके रोकथाम की। बात आती है इसके रोकथाम की। रोकथाम क्या है कि सबसे पहले तो ये है, खांसी कब होती है, तो ये सबसे ज्यादा सर्दियों में होती है। वायरल डिजीज सबसे अधिक सर्दियों में होती है, तो सर्दी में बच्चों को सर्दी से बचाना चाहिए। उसी के साथ में है क्या है कि बढ़ते उम्र के हिसाब से बच्चे को जन्म से लेकर 5 साल तक या उसी प्रकार से डीपीटी का टीका लगवाए, तो क्या है कि उसी काम करे। उसके अलावा खांसी होने पर इसको अच्छे से डॉक्टर को दिखाए, या साथ के साथ ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक देते रहे, गर्म पानी देते रहे, गर्म कुछ भी बच्चे को गर्म रखे, तो इसका क्या है कि आप अच्छे से रोकथाम होता है। और ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है एक दूसरे के साथ में, इसको क्या है कि खांसने से रोकने